बिग बैश लीग में कल को जो 21वां मुकाबला खेला जाएगा उसका पिच रिपोर्ट, मौसम की जानकारी, ड्रीम 11 टीम के लिए बल्लेबाज, ड्रीम 11 टीम के लिए गेंदबाज, मैच प्रेडिक्शन, पॉसिबल प्लेइंग 11, सारा कुछ देखने को मिलेगा आपको इस वीडियो में। क्रिकेट की हर जानकारी सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें क्रिक स्टार और हिट करें नोटिफिकेशन बेल को। तो ये मुकाबला खेला जाएगा होबर्ट हरिकेन्स और ब्रिस्बेन हीट टीम के बीच और ये मुकाबला 3 जनवरी को बेंदरीब ओवल होबर्ट क्रिकेट स्टेडियम में इंडियन समय के अनुसार दोपहर 1:40 पे शुरू हो जाएगा। इससे पहले इस ग्राउंड पे बिग बैश लीग 2019-20 सीजन का यानी कि इस सीजन का एक मुकाबला खेला जा चुका है और उस मुकाबले में पहले गेंदबाजी करने वाली टीम जीती थी। और अगर बात करें पेस बनाम स्पिन की तो उस मैच में तेज गेंदबाजों ने 9 विकेट चटकाए। स्ट्राइक रेट 11.55, इकोनॉमी रेट 7.55 और स्पिनर गेंदबाजों ने उस मैच में केवल 4 विकेट चटकाए। स्ट्राइक रेट 31.5, इकोनॉमी रेट 7.23। यहाँ पर अगर देखें तो तेज गेंदबाजों ने विकेटें ज़्यादा ली है। स्ट्राइक रेट के मामले में तेज गेंदबाज बहुत आगे हैं और इकोनॉमी रेट के मामले में अगर देखा जाए तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है स्पिनर गेंदबाजों में और तेज गेंदबाजों में। तो ऐसे में यहाँ पर अगर देखें तो तेज गेंदबाज ही ज़्यादा असरदार रहते हैं। और अगर बात करें एवरेज स्कोर की तो यहाँ पर एवरेज स्कोर है 147 रन। यहाँ पर अभी तक एक ही मुकाबला खेला गया है तो इसलिए सबसे बड़ा स्कोर, सबसे कम स्कोर, सबसे बड़ा चेस और सबसे कम स्कोर डिफेंड वाले आंकड़े मौजूद नहीं है। लेकिन आपको दिखाते हैं उस मुकाबले का स्कोर कार्ड जो इस ग्राउंड पे खेला गया। मेलबर्न रेनिगेट्स टीम ने उस मुकाबले में बनाए थे 147 रन, ऑल आउट हो गया था 19.1 ओवर में। और होबर्ट हरिकेन्स टीम ने उस मुकाबले में बनाए थे 148 रन, 3 विकेट के नुकसान पर 19.1 ओवर में। और आप यहाँ पर पावर प्ले के आंकड़ों की बात करते हैं तो पावर प्ले में इस ग्राउंड पे एवरेज स्कोर है 47 रन, 3 विकेट गिरे हैं। तो मतलब साफ है कि इस ग्राउंड पे पावर प्ले में रन बनते हैं और साथ में विकेट भी गिरते हैं। और अगर बात करें यहाँ पर बाउंड्रीज की तो यहाँ पर स्ट्रेट और बैकवर्ड बाउंड्री 67 यार्ड की है, साइड बाउंड्री दोनों साइड पे 82 यार्ड की है। और अगर बात करें मौसम की तो मैच के दिन मौसम रहेगा 21 डिग्री से लेकर 16 डिग्री तक क्लाउडी रहेगा लेकिन बारिश नहीं होगी। आप यहाँ पर टीम्स के बारे में बात करते हैं तो होबर्ट हरिकेन्स टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर 5 पे है। उसने 4 मुकाबले खेले हैं, 2 जीते हैं, 2 हारे हैं। वहीं दूसरी ओर ब्रिस्बेन हीट टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर 7 पे है। उसने 4 मुकाबले खेले हैं, 1 जीता है और 3 मुकाबले हारे हैं। और आप यहाँ पर आपको दिखाते हैं होबर्ट हरिकेन्स टीम की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं पेन मैकडरमोट हैं कप्तान और विकेटकीपर और बाकी सारे खिलाड़ी जिनके नाम आप पढ़ सकते हैं। और अब आपको दिखाते हैं ब्रिस्बेन ही टीम की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं क्रिस लिन है कप्तान और जेमी पेयरसन है विकेटकीपर, बाकी सारे खिलाड़ी जिनके नाम आप पढ़ सकते हैं। अब आपको दिखाते हैं इनफॉर्म बल्लेबाज। मैट रेंचो 125 रन, दार्सी शॉट 120 रन, क्रिस लिन 109 रन। और अब आपको दिखाते हैं इनफॉर्म गेंदबाज। रैले 7 विकेट, क्वैद अहमद 6 विकेट, जेम्स फोकनर 5 विकेट। और अब आपको दिखाते हैं पावर हिटर। क्रिस लिन, इनका स्ट्राइक रेट है 205.66। तो ये थे इनफॉर्म बल्लेबाज, इनफॉर्म गेंदबाज और पावर हिटर ड्रीम 11 टीम के लिए। और अब आ रही है मैच प्रेडिक्शन की तो मुझे लगता है ये मुकाबला होबर्ट हरिकेन्स टीम जीतेगी। तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों।